माता जय धन्वंतरी जीवे शरदं शतम सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु माँ कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ये पौधा बंगाल में इसको बाकस पत्ता कहा जाता है। खांसी, सर्दी, जुकाम, नोजिला इस प्रकार के कफ जनित रोग को ठीक करने के लिए ये पत्ता बहु उपयोगी है और इसको उबालना है, उबाल के इसका पीना है। 1 गिलास पानी में 7 पत्ता उबाल लीजिए और वो आधा ग्लास रह जाए तो इसको आप पीजिए। आपका सर्दी, खांसी, नोजिला, जुकाम में ये रामबाण दवा है। हमने जीवन में कई बार उपयोग किए हैं अपने गुरुकुल में और इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट हमें प्राप्त हुआ है। जिनका क्रॉनिक भी है, बहुत दिन से ये बीमारी नहीं छूट रहा है, तो भी उनके लिए अति उत्तम और कारगर है। जय गौ माता, जय गोपाल।